माँ दुर्गा ने गूंजती हुई आवाज में कहा, बहनों, क्या तुमने सुना? ढोल नगाड़ों की गूंज आ रही है। नवरात्रि का समय आ चुका है। अब हमारी शक्ति जगाने का क्षण आ गया है। तभी शैलपुत्री मुस्कुराई और बोली, हाँ, ये वही समय है जब भक्त हमें पुकारते हैं और मैं उन्हें धैर्य और स्थिरता का आशीर्वाद देती हूँ। ब्रह्मचारिणी ने शांत स्वर में कहा, और मैं उन्हें तपस्या और संयम की शक्ति दूंगी ताकि उनका आत्मबल अटूट हो। चंद्र घंटा ने गंभीर स्वर में कहा, मैं अपने अर्धचंद्र और अपनी घंटी की ध्वनि से हर भय और अंधकार को मिटा दूंगी। कूष्मांडा ने हंसते हुए कहा, और मैं उन्हें याद दिलाऊंगी कि सृष्टि की शुरुआत मेरी मुस्कान से हुई थी। मेरी साधना से जीवन में ऊर्जा और समृद्धि आती है। स्कंद माता ने कोमल स्वर में कहा, मैं परिवार में सुख और शांति का आशीर्वाद दूंगी, जैसे मैं अपने पुत्र कार्तिकेय की रक्षा करती हूँ। कात्यायनी ने दृढ़ स्वर में कहा, और मैं उन्हें साहस और विजय का वरदान दूंगी। जो मुझे पूजता है उसके जीवन से हर बाधा दूर हो जाती है। कालरात्रि ने गूंजते स्वर में कहा, मैं भले भयानक दिखूं, पर भक्तों के लिए मैं ही सबसे मंगलकारी हूँ। मैं उनके शत्रुओं और भय का अंत कर दूंगी। महागौरी ने मधुर स्वर में कहा, मैं अपने श्वेत आभा से उनके पाप मिटाऊंगी और उनके जीवन में शुद्धता और शांति का प्रकाश भर दूंगी। और अंत में सिद्धिदात्री ने दिव्य स्वर में कहा, मैं उन्हें सभी सिद्धियां और मोक्ष का आशीर्वाद दूंगी, क्योंकि यही साधना का अंतिम लक्ष्य है। तभी सभी माताएं एक साथ बोली, हम हैं नवदुर्गा, हम ही शक्ति हैं। नवरात्रि केवल व्रत या उत्सव नहीं, ये अपने भीतर के असुरों से विजय पाने का अवसर है। जब भक्त हमें सच्चे मन से पुकारते हैं तो हम उनके भीतर से ही जाग उठती हैं और हर अंधकार मिटाकर प्रकाश फैला देती हैं।